الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله من الشيطان الرجيم ठीक बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम जन्नातु अदनी यदखुलूनहा वमन सलह मिन आबाइहिम ومن صلح من آبائهم وأزواجهم وذرياتهم والملائكة يدخلون عليهم من كل باب سلام عليكم بما صبرتم فنعم عقب الدار قال رسول الله صلى الله عليه وسلم اعدلوا بين أولادكم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين हर किस्म दी हमदो सना तारीफ किबरियाई बड़ाई अल्लाह ताला वास्ते खास है। दरूदो सलाम
امام الہدا امام الانبیاء امام اعظم محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ واصحابہ وسلم تے حمد و ثنا اور درود و سلام تو بعد واجب الاحترام عزیز سامعین کرام دنیا دے اندر جتنے معاملات ہیں ہر معاملے دی اللہ نے معافی بنائی ہے لیکن ایک مسئلہ اس طرح دا ہے جنہوں حقوق العباد آدن ان دی پہلے تلافی ہون دی ہے بعد جمافی ہون دی ہے او تلافی اگر ہو جاوے تو اس دے اندر فائدہ کی ہون دے اِذَا مَاتَ الْإِنسَانِ جس ویلے انسان دنیا تو فوت ہو جاندا ہے وفات پا جاندا ہے انتقال ہو جاندا ہے انقطع عنہ عمله الا من ثلاث ترائے کم اس طرح دن جرے بندہ تلافی کر کے گیا ہے اللہ پاک نے انہوں اس طرح دا صدقہ جاریہ بنایا ہے صدقت جاریہ انہیں صدقہ جاریہ کیتا ہے مسجد بنائی ہے یا مدرسہ تعمیر کرایا ہے یا کسے مارے غریب نو مکان تو سامان دے دیتا ہے یا چشمت نلکا لگوا دیتا ہے فرمایا اے دیوستے صدقہ جاریہ ہے ہون جیرے لوگ آنگے جینے مسجد بنائیے نماز پڑھنگے نماز پڑھنا لنو سواب بادت ملے گا مسجد بنانا لنو پہلا ملے گا نہ سواب مسجد بنانا لیندہ گھٹ ہوندہ ہے نہ نماز پڑھنا لیندہ تھوڑا ہوندہ ہے جس طرح مسجد بنانا سواب ہے اس طرح اولاد پڑھانا بھی برابر سواب ہے او والد صالح اگر میں سارا دن ساری رات ساری حیات ایک واسطے ایک بیان کردہ رواں لوگو ویکھو تلاوت قرآن اولاد کر دیے پر پہلے ثواب فوت شدہ والدین مل دے تلاوت زندہ کر رہے نماز زندہ پڑھ رہے خیرات زندہ کر رہے حج عمرہ زندہ کر رہے تو ثواب کنوں مل دے جنہاں نے او والد صالح اپنی اولاد نو صدقہ جاریہ بنایا ہے حدیث پاک جوندے جنت دے اندر رہن والے بندے نو اچانک راحت پہنچ دیئے ٹھنڈک پہنچ دیئے ہوا چلن لگ جاندیئے تو جنتی بندہ کہندے اللہ میں تے کدوں دا جنت دے اندر آں لیکن اس طرح دی ٹھنڈک تے راحت پہلے میں نو کدے نصیب نہیں ہوئی اللہ اے ہواواں کتھوں آ رہی ہیں جواب ملدا ہے میرے بندے جیرا تو آؤں والا دن صالح نیک بچے صالح اولاد بیٹے تو بیٹیاں تو شگرد پیچھو چھڑ کے آئے ہیں وہ ہون تیرے صدقہ جاریہ نے وہ نیکی کر دل تو انہوں سواب ملدا ہے وہ تا جے زندہ ہیں پر تینوں پہلے سواب ملدا ہے تو میرے کو لاغی ہے
रीस पैदा करो दिल दे अंदर, शौक पैदा करो कि असा इस तरह का काम करना है। भावे दुनिया तू चले जाइए, फरमाया इस तरह आओ इल्म, जेरे इल्म तो लोगों ने एक बंदा दाइए मुबल्लिगे, एक मुदर्रिस एक उस्ताद है, उनू सवाब पहले मिलता है, तो जिन्होंने सिखा रहा है वह जिथे जिथे सुनते जाते अमल करते जाते जिंदगी का जेवर बना दे, अल्लाह की कसम है उन्होंने सवाब मिलता है। लेकिन जिन्हें पहले नींह रखिए, बुनियाद रखिए, इब्तदा की आगाज किया है, उन्होंने सवाब पहले मिलता है। इस पाक हदीस दी रोशनी के अंदर सानू ये समझना चाहिए है कि असी दुनिया के अंदर इन्ना नहनु नुहिल मौता व नक्तुबु मा कद्दमु व आसारहुम व कुल्ल शैइन अहसैनाहु फी इमाम मुबीन। फरमाया हाँ जहर जहूर खुलम खुला इस बंदे दे आमाल मां कदमू जो जीते जी किते सी वह आसारा हम जरे फौत होने दे बाद असरात छड़ के आया है वह कुल शैइन अहसैनाहु फी इमाम मुबीन। जहर जहूर खुलम खुला सारे सामने आ जाएंगे, जितने नाजरीन सामेईन मेरी गुजारिशात दा अपील नू सुन रहे हो, याद करते जाओ कि असा इस तरह का काम करना है। असा तो आरजी जिंदगी लेके आए हैं, पर साडे बाद भी अल्लाह अकबर वो काम रहती दुनिया तक रह जाए। औलाद तैयार की औलाद दी औलाद तैयार होए तो दादे नू पहले सवाब मिलते, शगिर्द तैयार किते तो शगिर्दां दे शगिर्द तैयार होवन दादा उस्ताद नू पहले सवाब मिलदा है। अल्लाह पाक ने दुनिया वाले नू समझाया है तैयारी किस तरह करनी है, तैयारी इवें करनी है। वलकद आतैना लुक्मान अल-हिकमत अनिश्कुर लिल्लाह वमन यश्कुर फइन्नमा यश्कुर लिनफ्सी। फरमाया अल्लाह पाक ने साडा बंदा बहुत ही अजीम उल मरतबत बहुत ही अजीम शान वाला सैयदना लुक्मान पाक अपनी जिंदगी के अंदर कोशिश कर रहा है, या बुनैया ला तुशरिक बिल्ला, अपने बच्चे की इस्लाह कर रहा है। सारे जग नू समझाण अल्ला अपनी औलाद नू दाएं हाथ नाल खाना नहीं सिखा सके, एक एक दे तनकीद करना अल्लाह अपने बेटे बेटी नू अल्लाह अकबर अदमियत अदब नहीं सिखा सके। बहुत बड़ा सदका जारिया है कि अपनी औलाद नू अपने वास्ते सदका जारिया बनाओ, इनू अदब दा गिफ्ट ते पैकेज दो। औलाद नू पहला एहसान करो, इन्हां नू समझा दो अल्लाह दे मदनी करीम रऊफ रहीम रहमत लिल आलमीन। जदों किसे बच्चे नियाणे नू अपने नाल बिठांदे हन तो बड़े रहम नाल मल्लम यरहम सगीरना, बड़े प्यार प्यार नाल उन्हूं कहंदे हन बेटा जदों मंगना होवे अल्लाह तू मंगिया कर, पुकारना होवे अल्लाह नू पुकारिया कर, सोर पुकार अल्लाह नू ठांदी नजर नियाज भी उस दे ना दी। सोने रब नू सब अख्तियार तू निंदरू हो बेदार वैजस्तान तफसाइज बिल्ला। अल्लाह दे मदनी पाक कहंदे हन जद तेनू जरूरत होवे बच्चे किसे चीज दे मंगण दी तो अपने अल्लाह कोल मंगिया कर। दुनिया वालों सिखाया कि तुसी सारे
जितने मेरे वीरों जितने मेरे भाइयों सारे ए अकीदा बना लवो कि असा अपने बच्चों की तरबियत करनी है ताकि बच्चे साड़ी आखरत दी कबर दी अल्लाह अकबर तो अल्लाह दी बारगाह दे अंदर निजात दा जरिया बनगे। अल्लाह पाक दे हाँ अल्लाह अकबर सानू सुरखरू होण दा सबब बन जाणगे। ए न्याणा न्याणा बच्चा अपने बाबा दा अपनी मां दा गिरा पकड़ के कमीज पकड़ के चोला पकड़ के कुर्ता पकड़ के जन्नत च अपने नाल ले जाएगा। दुनिया वाले नू समझाया जा रहा है औलाद नाल प्यार करो लेकिन वड्डा प्यार ए है अनफुसकुम वाहलीकुम नारा। औलाद नाल वड्डा प्यार ए है इन्हां नू अग तू बचाओ तो आप भी बच जाओ। असा कहंदे आ साडे बच्चे सर्दी तू बच जावेन गर्मी तू बच जावेन साडे न्याणे भुख तू बच जावेन साडे न्याणे अल्लाह अकबर दुनिया दे मुश्किलात तू बच जावेन लेकिन अल्लाह फरमांदा है अनफुसकुम अपने आप नू भी बचाओ अपने अल्लाह अकबर वाहलीकुम अपनी फैमिली नू अपने अहले खाना नू अपने घराने नू यराने नू सारे बच्चियां नू अकल दे कच्चियां नू सब नू अग तू बचा लो। साड़ी हाल और पोजीशन महबूबे करीम फरमांदे ने कुल्लुकुम राइउ व कुल्लुकुम मसूलुन अन रईयतिही। हर छोटे दे बारे विच वड्डे तू पुछा जाएगा हर नौकर दे बारे विच सरबराह तू पुछा जाएगा हर सरबराह तू दी रियाया दे बारे पुछा जाएगा। कुल्लुकुम राइउ व कुल्लुकुम मसूलुन अन रईयतिही। इस दुनिया में तो कहते हो कि मर जाएंगे अरे मर कर भी चैन न पाया तो किधर जाएंगे। दूसरों नु समझाना तुहानू याद है औरों को जगाना याद रहा खुद होश में आना भूल गए। सारी दुनिया ते तुसी तनकीदा करदे हो लेकिन अपनी औलाद ता अपनी फैमिली ता अपनी बीवी बच्चे उन्हां नू भुल जांदे हो। एक माई एक बेटी दी तरबियत करन वाला बंदा कहां तईं सोने फरमाया है किसे वे मर्द ने अपनी बेटी दी तरबियत की है जदू ओ बलूगत ते पहुंची उंदा हक भी कर दिते हुण जदू अल्लाह दी बारगाह विच बंदा आएगा अपनी बच्ची दी तरबियत करन अल्लाह अपनी भैन दी तरबियत करन अल्लाह अपनी बेटी दी तरबियत करन अल्लाह एक बेटी है या दो एक भैन है या दो फरमाया इन्हें तरबियत की कहां तईं जन्नत दे अंदर मैं मदनी करीम दे नाल इवें चलदा होएगा जिवें दो उंगलियां नाल नाल चलदियां इस तरह मदनी पाक दी रफाकत नसीब हो जाएगी। लेकिन जिस बंदे ने खामोश तमाशाई बन के अपनी औलाद नू सिखाया समझाया पढ़ाया कुछ नहीं उन्हां दा हाल की बनना है। एक औरत दिन आखरत दे चार जने ढकवे सी प्यू भिरा खावंद चौरे दे सिर ते खड़ी पिटे सी अक्सी मैं फरियादी तेडे दर्दी सुन तू बार खुदाया ना इना मैनू नमाज सिखाई ना ए कुरान पढ़ाया। इस दुनिया में तो कहते हो कि मर जाएंगी मर कर भी चैन न पा
पाया तो किधर जाएंगे दुनिया दे अंदर ते कहंदे ओ मर जावांगे मदद तबे इधरों मर जाइए उथे तर जाइए अगे ठर जाइए कामयाबी दे रस्ते ते चढ़ जाइए तो कुरान नू पढ़ जाइए किवें पढ़िए कुरान वालियां दे मां बाप नू अल्लाह ने पवाए ताजियन रब हाफसानू बख्शने जन्नत दे विच मेराजियन हुरात मिलने राजियन इनाम ये गिलमान दा कुरान दी खिदमत करो जितना फिरो चारा करो अल्लाह दे फजल दी सिख रखो लेकिन गजब तू भी डरो मरदूद थी के ना मरो ओ सारा सफर दुश्वार है दुश्वार है दुनिया वाले नु समझाया लोगों अल्लाह पाक दे कलाम दे अल्लाह अकबर पढ़ने वाले पढ़ावन वाले जिन्होंने अपनी औलाद नू अपने बच्चियां नू अल्लाह अकबर कुरान हदीस दी तालीम दी है अल्लाह ने जन्नत दे अंदर कुरान पढ़ने वालों दे मां बाप नू जन्नत दे अंदर जन्नत दा जोड़ा पोशाक पवा दी पेंडू तो ध्याती लोग आणगे सोने जोड़े पा के कपड़े पा के पुछणगे यार ये कौन है कोई नबी है वली है पीर है इमाम है कौन जवाब मिलेगा इन्होंने अपने न्याणे इन्होंने अपने बच्चे कुरान दे वास्ते वक्फ किते हैं अज अल्लाह ने कुरान पढ़ाण वालियां दे मां बाप नू जन्नत दा जोड़ा पवा दित्ते जन्नत दी पोशाक ते कपड़े मिलने किन्हां नू मिलने जिन्हां ने अपने बच्चियां नू कुरान हदीस पढ़ाया है फिर किस तरह होएगा ऐलान युकालु लिसाहिबिल कुरान कुरान दा यार किथे लबैक या रब्बी जलील सोनिया मालिका मैं हाजिरा आ जवान तेरी इंतजार है इकरा वर्दा की अल्लाह मैं तो पढ़ता जावा चढ़ता जावा वरतिल कमा कुंता तू रतिल फिर दुनिया फरमाया हाँ जिस तरह दुनिया के अंदर तू पढ़ता में कामयाबी दे रस्ते ते चढ़ता में आज भी पढ़ता जा चढ़ता जा चढ़ता जा पढ़ता जा जिथे तेरी तिलावत का इख्तिताम होएगा उथे तेरा मकाम होएगा ये हाफिज कुरान कवेगा आलिम दीन कवेगा अल्लाह जेरे जेब खर्चियां देंदे हन ते जेरे मुआमिनीन हन इदारियां दे अल्लाह जेरे मैनू उंगली पकड़ के मदरसे छड आउंदे हन अल्लाह जेरे मैनू कन्विंस देंदे हन लिबास देंदे हन इलाज देंदे हन खुराक देंदे हन मालिक फरमाएगा जन्नत उदनी अदखुलूना इनू जन्नत दाखिल करो वमन सलाह मिन आबाएहिम जेरे बाप दादा नेक इंदे नाल इदी तरबियत करदे हन उहनां नू वी बुला लो सारे आ रहे हन वाजवाजिहिम बीवियां तां औरतां वी आ रही हन वदुर्रियातिहिम इस दे नेक साले औलाद बेटे ते बेटियां वी आ रही हन ए जन्नत च इवें जा रहे हन जिवें दुल्हा अपनी बरात नाल जांदे फिर पढ़ के वेख जन्नत आदनी यदखुलूना वमन सलाहा मिन आबाईहिम वाजवाजिहिम वजुरियातिहिम वल्मलाइकतु यदखुलूना अलैहिम मिन कुल्ली बाब سلام علیکم بما صبرتم فنعم عقب الدار
इन्हां सारिआं नूं मां बाप नूं जन्नत ले जा। और आगे फरिश्ते बूहे खोल तो गेट खोल के सलाम करते पैन, इस्तकबाल ते इंतजाम करते पैन। हिकेट सोना हिकेट चांदी जन्नत रब बनाई, जन्नत होरा मलक नुरानी। पता ही में लगता है इनू जन्नत जो मिली है केरी वजह तू मिली है। फरमाया इन्हें सारे सारी अपनी फैमिली दा फिक्र कित, खैरुकुम खैरुकुम लियाहली, जे तुसा चंगे तू चंगे बनना चाहते हो तो अपने अहले खाना अपने घराना अपने बेटे अपने पोते अपने नवासे अपने भांजे अपने भतीजियां वास्ते चंगे बन जाओ, उन्होंने ले आओ। अद्दाइल खैरी कफाई लिखी, जिमें अल्लाह अकबर खैर का कम जरा नहीं रखता है जदू तक वो खैर का कम चलता रहता है इब्तदा करने वाले सवाब मिलता रहता है। अज संवादा करना है, पता है कि ए जिस टाइम चिट्टे चिट्टे बाल आंदन छोटे छोटे बाल आंदन याद जिंदगी दे हाल आंदन तो बंदा दे हीफ हो जाता है माड़ा हो जाता है कमजोर हो जाता है। तो बंदे दी औलाद क्यों बगावत कर दी? अक्सर लोग मर रहे हैं शहरां ते पिंडां दे अंदर। तुसी कदे तहकीक करके वेखो, अक्सर दुनिया मर रही है बेटे दे दर्द तू बाप मर गया है, बेटी दे दर्द तू मां मर गई है, अपनी औलाद दे गम तू वालिदैन दुनिया तू चले जांदे। उंदी वजह की होंदी है? पहली वजह बयान करा फिर मैं आगे चला। सुभान अल्लाह अकरबुलित्तक्वा। लोगो अल्लाह तू डरो, कराबतारा दे अंदर अदल कीता करो। इन्नल्लाह यामुरु बिल अदल वल एहसान वईताए दिल कुर्बा फाती दल कुर्बा हक्कहु। इस तरह करो जरे तुहाडे रिश्तेदार सके नियके उन्हां दे बारे विच अदल कर लवो। किवें अदल दे फायदे होंदे? सब तो वड्डा फायदा इंसाफ करन वाले बंदे दा अपना होंदा है। एक सहाबी पाक दा नाम है सैयदना बशीर। की नाम है? सैयदना बशीर। सोने मदनी करीम दी खिदमत च हाजिर होंदन तो बशीर पाक दियां दो बीवियां हैं। जेरी प्यारी बीवी है नौमान दी अम्मी है तो नौमान दी अम्मी कहती है ओ मेरे सिर दे ताज तुसी तो चला जाना है साडा नियाणा पुत्र अल्लाह अकबर नौमान जेरा है इनू कोई चीज़ा गिफ्ट दे के जाओ तमलीकां करके जाओ तो नाल गवाह भी बना लो। वेखो औलाद माँ बाप दी बागी क्यों होंदी है? उंदे अंदर वडेरे बंदे दा अपना कसूर होंदा है। कसूर होंदन जरूर अपने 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 कसूर होंदन जरूर होंदन। इवें इस तरह ते कुदरत सजा नहीं करदी, पता चलदा है इवें सजा नहीं मिल रही, कोई कसूर वडेरे बंदे दे आप दे वी हन। वो केरे अज बाबा कहिंदा है मेरे न्याणे गल नहीं मंदे। मौलवी जी वाले देन दे हुकूक बयान करो। मौलवी ने बाबे दी जेब नू वेख्या होया है, वो सारी रात बयान करदा है भी मां दी मन्नो बाप दी मन्नो। कदे मौलवी नू चाहिदा है ये भी दसे कि औलाद दे हुकूक के चिट्टे वाले आला ते सफेद वाला ते अल्लाह उपर छोटे बाला ते औलाद के हकूक अल्लाह ने बुजुर्गों से की बनाए? किसी को पता ही कोई नहीं।
ये समझते ना असा मास्टर जी को उस्तानी सभा को पहुंचाए बस साडा बच्चा ठीक हो जाएगा। नहीं तेरी औलाद दे हक मदनी करीम अपने घर के अंदर अपने नवासे नू वेख दें वो एक खजूर चुक के मुंह च पा लेंदा है ते खजूर है सदके दी। सोने फरमाया मेरे नवासे कख कढ़ दे खजूर नू जलती नाल सोने जाके अपने नवासे दा मुंह फड़ के मुंह दे अंदर उंगली दाखल करके खजूर कढ़ लई। नजायज तरीके दी एक खजूर मदनी नहीं खान देंदा अपने बच्चे नू। बाबे जी चौधरी साहब मियां साहब ओ दुनिया दे राजे राणे दुनिया दे बड़े अल्लाह अकबर कारोबारी ताजर लोगो तुसी दसो अपनी औलाद नू कदे सूद खिला रहे हो कदे रिश्वत खिला रहे हो कदे अल्लाह अकबर अल्लाह पाक दी बगावत वाले मामलात जुल्म कर करके तुसी माल इकट्ठा करके उन्होंने सारा खिला रहे हो। जब तुहानू अल्लाह दा शर्म नहीं होंदा तो तुहाडी औलाद नू तुहाडा लिहाज किवें आवे। फरमाया सूद खाना इस तरह है जिवें अल्लाह नाल लड़ाई करना होवे रसूल पाक नाल जंग करना होवे। इदनू बैना औलादिकुम बैना अबनाइकुम अपने पुत्रां ते बेटियां ते बेटे नू अपनी औलाद नू अदल सिखाओ। जदों ओ वेख दिन साडा बाबा बीमे दे कारोबार कर दे साडे बाप दे अल्लाह अकबर सारे सूद दे उत्ते अल्लाह अकबर अकाउंट जमा है फिर अल्लाह पाक दी कसम है जेरा खाइन उस्ताद होवे खाइन वालिदैन होवन जदों वो कमजोर हो जाते हैं शगिर्द ते बेटे उन्होंने बात नहीं मनते। औलाद या शगिर्द उस उस्ताद मां बाप दे ताबे होंगे जिंदे विच कोई खूबी नेकी आली वेख लवे। जे चाहते हो अपने आप नू चंगा बनाना है तो पहले औलाद दे सामने नेकी करो ताके कल व शाहिद शाहिद मिन अहलिहा अल्लाह ने तुहाडे अहले खाना नू तुहाडे बेटे बेटी नू अल्लाह ने तुहाडा गवाह बनाया। समझदे हो तुहाडे की गवाह हन नमाज़ां दे टाइम ते तुसी घर सुते रहिंदे हो बच्चे वेखदे रहिंदे हन अल्लाह अकबर कदे तुसी कुरान पढ़िया कोई नहीं बच्चे वेखदे रहिंदे हन गाली गलोच दिंदे हो बच्चे वेखदे रहिंदे हन ना इंसाफियां करदे हो झूठ बोलदे हो बच्चे वेखदे रहिंदे हन। कल नू फिर जदों तुसी अल्लाह दे दीन दी इज्जत नहीं करदे फिर तुहाडी इज्जत रहिंदी कोई नहीं। हुआ करब लिद्दकवा एहदरू अदल करो इंसाफ करो कि मैं इंसाफ करना है। मैं सुना रहा सैयदना बशीर पाक दी घरवाली दूसरी घरवाली यानी नौमान दी अम्मी कहंदी ए मेरे सिर दे ताज साडा न्याणा नौमान जरा है सानू बड़ा प्यारा है इंदे वास्ते कोई वसीयत कर दियो। अल्लाह उन्हें आख्या एक तो मैं इनू गुलाम देंदा दूसरा इनू कुछ सामान देंदा। फरमाया फिर गवाह बनाओ मुहम्मद पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नू। बंदा बीवी दी मनण वाला होवे तो सोचदा बाद च करदा पहले। जल्दी नाल पहुंचाए मदनी पाक दी खिदमत दे अंदर कहंदा सोनिया ए मेरा नौमान पुत्र है मैं भी तुहाडा यार साहबी हाँ ते ए भी तुहाडा साहबी पर मैं तुहानू गवाह बनांदा मैं अपना गुलाम भी ते समान भी इनू इजाफी दे रहा। सोने फरमाया मेरे यार बशीर
बाकी भी तेरी औलाद है के कोई नहीं सोने हाँ बाकी भी औलाद है पर मैं उन्होंने भी इन बराबर दे रहा है नहीं जी नहीं उन्होंने नहीं दे रहा सोने फरमाया है जुल्म ते जुल्म ते मोहम्मद गवाह नहीं बन एल हदीसो एल सुन्नत आलियो तुसी दसो किसे नू तोला किसे नू मासा किसे नू मरले ते किसे नू फोटी नहीं दिता किसे नू चेक कट कट के लखां दे खवा बैठे हो के जनाब अल्लाह अकबर उंदियां फीसां वी हन उंदियां सारा कुछ हन लेकिन किसे बेटे नू अल्लाह अकबर दवाई दे पैसे नहीं दिते हुण बाबे कोल ते पुछा जाएगा किवें पुछा जाएगा कुल्लुकुम रायू व कुल्लुकुम मसूलुन अन रईयतिही बाबे इवें नहीं तुहानू धक्के मिलदे नूहां धिक्के देंदियां पुत्तर धिक्के देंदे कसूर होंदे जरूर अपने इवें ते कुदरत सजा नहीं करदी मैं एक रिटायर किसान दा बेटा अल्लाह मेरे बाबे दी मगफरत फरमा देवे पर किसान इस तरह करदे जमीन नू संवारदे रहंदे इन्हां दा नजरिया हुंदा है जमीन चंगी होवे तो उत्ते फसल ते काश्तकारी चंगी होंदी है ते किसान दा पुत्र जदू कुरान पढ़ पिया है हदीस पढ़िया है ते इंदे दिल च बात आई है कि घर दी जमीन अल्लाह ने मां बनाई है जे बच्चियां दी मां चंगी होवे ओ औलाद चंगी होंदी है जिवें जमीन चंगी होवे फसल चंगी होंदी है जे मां चंगी होवे बच्चियां दी ते नस्ल चंगी होंदी है अज बाबे नस्ल जो बिगड़ गई है अल्लाह नस्ल जो अलग ये बोलता रहता है वह मोबाइल ते खेलते रहते ढीठ बन के किसे बाबे दी कोई मनदा ही नहीं जमीन वींदी मकान वींदा घर भी इसदा बेटे वींदे वजह की है वजह ये है कि इन्हें शुरू तू बच्चियां नूं समझाया ही नहीं अल्लाह औलाद दे समझाण दा की तरीका है फरमाया पहले ही ना वास्ते मां दा इंतखाब करो ते नस्ली दा करो केरी मां दा वेख्या जे मोबाइल आ जावे ते कितों फोन आवे नशा कर रुलदी फिरदी बाजारी नाल ना निकाह करिया जे जे बीवी चंगी नहीं होएगी तुहाडी नस्ल चंगी नहीं होएगी जे जमीन चंगी नहीं होएगी तुहाडी फसल चंगी नहीं होएगी जाओ मेरे उनवान नूं लिख दो नसल तो फसल फसल तो नसल एक अल्लाह अकबर किसान दा बेटा दाई जमीन चंगी होवे ते काश्तकारी चंगी होंदी है जे मां चंगी होवे ते नसल चंगी होंदी जितने लोग दुनिया दे अंदर वेख्या जे जितने लोग पीर इमाम बुजुर्ग औलिया अल्लाह जितने भी नेक सालेहीन इन्हां दे मगर एक नेक औरत दा जरूर हाथ इमाम इब्ने तैमिया नू इब्ने तैमिया क्यों कहंदे ओ इतना बड़े मुसन्निफ तो बड़े अल्लाह अकबर मुहद्दिस तो बड़े हाफिज कुरान इब्ने तैमिया इब्ने कसीर दे उस्ताद इब्ने कय्यम दे उस्ताद इनू इब्ने तैमिया क्यों आदन तैमिया दी नानी दा नाम आई ते नानी दे नाल अल्लाह अकबर दी निस्बत जुड़ी है नानी ने इब्ने तैमिया दी अल्लाह अकबर तरबियत की है उस नानी दा नाम नवासा रोशन कर गया फिर वेख लवो मुहम्मद बिन इस्माइल बुखारी नू जदू अल्लाह अकबर इज्जतां मिलियां ते कीवें मिलियां मां तहज्जुद गुजारे शब जिंदादार है बेटे नू वेखदी है ते बेटा अखां तू हीणा ते कमजोर है अल्लाह दी बारगाह विच उठ के कहंदी है ऐ बारे इलाहा मैं ते तेरे कोल औलाद मंगी आई ते मेरे दिल च बात आई मैनू तू बेटा देवेगा तो मैं तेरे दीन दा खादिम बनावांगी
तेरे महबूब दी हदीस दा हाफिज बनावांगी, तेरे कुरान दा निगाहबान बनावांगी, हाफिज बनावांगी। पर ए ते बेचारा अखां तू कमजोर है, मां तहज्जुद तो फारिग होंदी है तो वापस आके वेख दिए अल्लाह ने बेटे दे कमजोर अखां नूं सलामत कर दिते। लोगो मां मां होंदी है, दुआवां करदी रहे मां। फरमाया मां बाप दे जिम्मे पहली डिप्टी ये है कि निकाह वेले इंतखाब चंगा करन, दूसरी डिप्टी ये है कि हुण निकाह दे बाद दुआवां चंगियां करन। जदों दुआवां चलदियां बलावां टल जांदियां। यरुदुल इल्ला दुआ कीवें बलावां टलदियां जरा वेख्या जे। ओ प्यारे वीरों तवज्जो करो, अल्लाह पाक ने फरमाया सुबहान अल्लाह, कुल दाखला अलैहा ज़करिया المحراب وجد عندها رزقا قال يا مريم أن لك هذا। ओ मरियम तेनू ये फल किवें मिले? मैं ते अल्लाह उपर तेरे हुजरे दे अंदर परिंदे दाखिल होवण दा भी सुराख नहीं रखिया। कौल या मरियम अन्ना लगी हादा, मरियम फरमांदी है कालत हुआ मिन इंदिल्लाह, इन्ना अल्लाह यरज़ुक मन यशाउ बिगैर हिसाब। रिज़्क देंदा है जिन्हों देंदा है, मालिक देंदा है, बेबहा देंदा है। इस्तग़फिरू रब्बकुम इन्नहू काना गफ्फारा युरसिलिस समा عليكم مدرارا ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا ما لكم لا ترجون لله وقارا। مالك كريم سبحان الله। सोना मालिक अपने सोने कलाम दे अंदर, सच दे ऐलान दे अंदर, हक दे बयान दे अंदर समझा रहा है, जेरे बंदे बख्शिश मंगते रहते इस्तग़फिरू इस्तग़फार करते माफिया मंगते गुनाहों दिया, इन्नहू काना गफ्फारा, अल्लाह उन्हां दे उत्ते बख्शनहार है, बड़ा गफ्फार है। युरसिलिस समा अलैकुम मिदरारा, मालिक तू उन्हां दे उत्ते आसमान तू बरखा बरसांदा है। वयुमदिदकुम बिअमवालिन वबनीन, उन्हां नू माल भी देंदा है, ना चला भाई, उन्हां नू माल भी देंदा है तो औलाद भी देंदा है। वयजअलकुम जन्नातिन, उन्हां नू अनाज भी देंदा है, बागात भी देंदा है। वयजअलकुम अनहारा, उन्हां वास्ते ठंडे मिठे पानी दियां नहरां भी चला देंदा। पता चलता है, आओ पहले दुआवां सीखो, हुण हक अदा नहीं होंदा। पता चलता मैं बार बार बात सुना दुरावां तो टाइम बड़ा लग जाना है। वैल वेख्या जे 10 मिनट के अंदर बात खत्म करनी है। मालिक ने फरमाया है हुन लिखा दा ज़करिया रब्बहू قال رب هب لي من لدنك ذرية طيبة। सोने मालिका जिमें तू बेमौसमे फल मरियम पाक नू दिते नी, अपने ज़करिया पाक नू बेमौसमी औलाद दे।
मंगदा दुआई जकरिया कई साल कर कर जारिया मंजूर ना होवन बुढ़े पे बेच बेजारिया मंगदा दुआई जकरिया कई साल कर कर जारिया मंजूर ना होवन बुढ़े पे बेच बेजारिया आखिर बिशारत रब दीती यहया दा वल मजहर होवे अल्लाह ने बेटा दिता तो बेटे नू पैकेज अल्लाह आप दे दिता अल्लाह दा पैकेज याद करो बच्चियां नू न्याणियां नू अल्लाह की पैकेज दिंदा है मैं बातां खत्म कर दा लंबे वाद याद नहीं रहंदे जितनी साहब औलाद मेरे बहन भाई हो अपनी औलाद नू पैकेज दो जरा अल्लाह ने दिते दुआवा मंगियां हुना लिक दाद करिया रब्बहु कॉल रब हबली मिल्ला दुन का जुर्रियतन तैयबा अल्लाह मैनू जुर्रियत औलाद दे तो तैयब दे के जी दे किस तरह दी तैयब दे पाक दे अच्छी दे चंगी दे लायक फायक दे सुभान अल्लाह मालिक फरमांदे हां मैं बेटा दित्ते यहया की दित्ते ते ऐलान फरमाया है वेख्या जे यहया खुदिल किताब बिकुआ ओ मेरे यार यहया तेरी मां असली है तेरा प्यू असली है ते तेरे वास्ते दुआवां करदे रहन हुण तू इवें कर खुद ले ले अल किताब पता चलदा है अल्लाह दा इंतखाब वेखो तुसीं औलाद नू देना है ते की देना है वेखो वेखो औलाद नू देना है खुदिल किताब बिकुआ ओ मेरे यार पूरी कुवत नाल अल्लाह दी किताब नू पढ़ ले इस किताब नू पढ़ ले लाजवाब नू पढ़ ले जिंदे हाथ च किताब होवे जिंदे दिल च किताब होवे उंदी रीस क्या होवे अल्लाह जिरे तेनू पसंद तू पैकेज केरे देने फरमाया हां मेरे पैगंबर पाक ने इतकाफ बैठे ने इतकाफ अल्लाह ने कबूल फरमाया गार दे अंदर इतकाफ किया ते इतकाफ बैठना अल्लाह ने मंजूर फरमाया पहली दफा जबराइल आया मेरी तरह वेखो पहली दफा जबराइल आया ते इस तरह का अजमता वाला आया सुबहान अल्लाह जमीन तो लैके आसमान तक रोशनी रोशनी सुबहान अल्लाह नूर ही नूर भरमार नजर आती है पर अल्लाह पाक दुनिया वाले नु सिखा रहा है क्या आके जबराइल पाक फरमा इकरा बिस्म रब्बिकल लजी खलक खलकल इंसान मिन अलक इकरा व रब्बुकल अकरम अल्लजी अल्लम बिल कलम अल्लम अल इंसान मा लम यअलम दूसरा अल्लाह ने अपने प्यारे नु इंतखाब दिता ते कलम दा दे दिता علم بالقلم اول ما خلق الله قلم मालिक सिखा रहा है लोगों पहला इंतखाब भी चंगा तो दूसरा इंतखाब भी चंगा आओ फिर चंगे बंदे बन जाओ मालिक दे बंदे बनना चाहते हो तो अपनी औलाद नू असला ना सिखाओ मालिक दे बंदे बनना चाहते हो तो अपनी औलाद नू हथियार ना सिखाओ औजार ना सिखाओ एक हाथ दे अंदर किताब दे दो दूसरे हाथ दे अंदर कलम दे दो फिर वेखो तुहाडी भी जिंदगी सोहनी हो जाएगी तुहाडे बच्चियां दी भी तुहानू भी अल्लाह ताज पवाएगा तुहाडे न्याणियां नू भी अल्लाह मेराज कराएगा नहीं आई समझ फिर अगे चलते हैं अल्लाह
जेरे पहले लोग गुजरे नो की कर दें या बुनैया ओ मेरे सोने पुत्र इन्नी औरों फिल्म नाम पहले दुआवा करदा रहा की मैं दुआया दुआवा होइया रब हबली मिन सालिहीन फबशरनाहु बिगुलामिन हलीम। फरमाया अल्लाह पाक ने प्यारा खलील रब जलील को दुआवा कर रहा है तो दुआवा विच अल्लाह पाक ने तासीर रखी, अल्लाह ने मुरादा पूरियां कर दीती। फिर बेटा आया, बेटे नु समझाया पढ़ाया जा रहे हैं, बेटा इन्नी अरा फिल मनाम अन्नी अदबहुका मैं ख्वाब वेख्या तो मैं तेनु ज़िबा कर रहा। फंजुर माजा तरा तेरा क्या ख्याल है, इधरों बच्चे दी मां सुन दी बैठी है, कहन लगी अल्लाह दे प्यारे खलील ना करो कोई होर दलील, मेरी भी तई दे ते मेरे बेटे दी भी तई दे, फरजंद नु गुसल करा बेटी ते कंगियां ते जोर ठा बैठी, सोनी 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 पोशाक पवा बैठी, अल्लाह नीतां दे फल देंदा हे ओ इस्माइल तैयार खड़ा विच तार सबर दे तार खड़ा, कुर्बान जबी दिया सबरा तू पिया मौत आप सटेंदा के ओ इस्माइल तैयार खड़ा विच तार सबर दे तार खड़ा। दुनिया वालों समझाया जा रहा है कौल अवतिफाल मात उमर जी, औलाद नु चंगा बनाना चाहते हो तो मां बाप सोच अपनी बराबर दी रखो, ये ना हो मां होर सिखावे तो बाप होर आके बाप आके बेटा तू कुरान पढ़ना ही, मां तेरी आखे मौलवी नहीं बनना, फिर बच्चा दरमियान च लुटक जाएगा। वेख ले इस्माइल पाक तैयार हो गए तो बाप ने की किता है, एक हाथ छुरी बे हाथ रसी दिल भर दी उंगली चान पी, प्यू पुत्र नू कुहेंदा पिया अल्लाह दी रजा दरकार खां, प्यारा खली लुल्ला खड़ा तारो सबिर विच तार खां, दुम्बा कुठा बदले इंदे जिंदा खड़ा दिलवर होवे इब्राहीम। औलाद दी सलाह करो ताकि औलाद तुहाडी फर्मा बरदार बन जावे। की मैं समझाना है या बुनैया अक़िमिस सलात वामुर बिल मारूफ वनहा अनिल मुनकर वस्बिर अला मा असाबक इन ज़ालिका लमिन अज़्मिल उमूर वला तुसअर खद्दक लिन्नास वला तमशि बिल अर्दि मरहा इन्नल्लाह ला युहिब्बु कुल्ल मुख्तालिन फ़खूर वक़्सिद फ़ी मशीक वग़ज़्ज़ मिन सौतिक। पैगंबर अपनी औलाद समझा रहा है ओ मेरे बेटे नमाज पढ़ी कर सबर कीता कर अच्छाई दा हुक्म कर, दुनिया दे अंदर अकड़ अकड़ करके उतरा उतरा के ना चल, इन्नल्लाह ला युहिब्बु कुल्ल मुख्तालिन फखूर। पैगंबर अपनी औलाद वास्ते दुआवा करदा है वइज बुतला इब्राहीम रब्बहु बिकलिमातिन फातमहुन قال اني جاعلك للناس اماما قال ومن ذريتي اللہ میں نو ہی جویں امام بنایا ہی میری اولاد نو بھی امام بنا دے
सोने फरमाया जग दे सोने जहान दे सोने रहमान दे सोने जमीन दे सोने आसमान दे सोने सारे कायनात दे सोने मदनी पाक ने फरमाया है अना समरा तू दावती अभी इब्राहिम मैं अपने दादा इब्राहिम दी दुआवां दा समरा अल्लाह अल्लाह कि मैं रब्बना व बासीहिम रसूलम मिनहुम औलाद नु तरबियत देनी है ते किवें देनी है फरमाया इद हाजरा याकूब अल मौत इद काल लिबनी आखरी टाइम आया याकूब पाक दे बेटियां नु फरमाया इद काल लिबनी हिमा ताबुदूना मिन बादी कालू नाबुदु इलाहका व इलाह आबाई। ओ मेरे बेटे मैं जान लगा जिथे थोड़ा दादा चला गया है बाबा चला गया तुसी मेरे बाद मात आबुदू नमिम बादी सानू ही फिक्र होवे कि साढ़े मरण दे बाद साड़ी औलाद की कर दी है इन्हां दे नेट चेक करो केबल चेक करो मोबाइल चेक करो सोने ने मदनी करीम ने यहूदी दे बच्चे न्याणे नू कलमा पढ़ाया या वलद अकुल ला इलाहा इल्लल्लाह। ओ यहूदी दे बेटे बीमार पुत्र बीमारां दा इलाज कलमे दे अंदर है तू कलमा पढ़ ले। वो अपने बाप नू वेखदा है बाप कहंदा है अते अबुल कासिम मालूम होंदा है सोने ने काफिर दे बेटे नू कलमा सिखा दिता है अज असां अपने मुसलमान औलाद नू ना जनाजा सिखाया है ना नमाज सिखाई है ना कलमा सिखाया अल्लाह तू दुआ है अल्लाह असा सारिया नू अपनी फैमिली दुरुस्त करन दी तौफीक बख्श। पहला मदरसा मरकज तो ही डेरा गाजी खान नहीं पहला मदरसा जामिया रब्बानिया नहीं पहला मदरसा जामिया सलफिया नहीं पहला मदरसा है मां दी गोद। अगर बच्चे नू मां दी गोद चंगी मिल गई फिर बच्चे नू सारी जिंदगी सुबहान अल्लाह याद रहती है बात कि मेरे बाप ने यह सिखाया मेरी मां ने यह सिखाया। काश के वक्त होंदा मैं एक एक बात नू तफसील नाल पेश करदा अल्लाह तू दुआ कर दे अल्लाह साडी हाजरी नू शर्फ कबूलियत नाल नवाज दे। अल्लाह जितनी मेरिया बहनें जितनी भाई हैं सब नू अल्लाह साले औलाद अता फरमा जिन्हा दी औलाद कोई नहीं अल्लाह उन्हां नू नेक साले सेहत वाली चंगे नसीबों वाली औलाद अता फरमा। या अल्लाह जिन्होंने औलाद दी है उन्होंने वालिदैन का फरमा बरदार बना अल्लाह इस अपने घर नू तां कियामत तक शादो आबाद फरमा। फकीरा ना आए सदा कर चले अल्लाह तुहानू खुश रखे ये दुआ कर चले वो आखिर दावाना अनिल हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन।